अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे म्यूकोनिल एक्सपेक्टोरेंट सिरप के बारे में। ये सिरप ख़ास तौर पे बगलम वाली खांसी और चेस्ट कंजेशन में यूज़ किया जाता है। इसमें ग्यूआफेनिसिन और टर्बुटालिन इंग्रेडिएंट्स होते हैं। ग्यूआफेनिसिन गाढ़ी बगलम को पतला और लूज करने में मदद देता है, जिससे बगलम आसानी से बाहर निकल सकता है। इसके कुछ पॉसिबल साइड इफ़ेक्ट में मतली, चक्कर, हेडेक, हाथ का कांपना या दिल की धड़कन तेज़ होना शामिल हो सकता है। वीडियो अच्छी लगे लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें।